नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं कि कौन से स्टेटर पे कौन कितना नंबर का तार लगेगा। तो चलिए आगे हम आपको बताते हैं कि इसमें कौन से स्टेटर में कितने नंबर का वायर। तो दोस्तों ये है 12 नंबर का स्टेटर, जिसमें हमने 36 नंबर का तार प्रयोग किया है और यह 12 का स्टेटर है। तो आप इसको देख सकते हैं। इसकी बॉडी ना तो ज़्यादा भारी है और ना ही ज़्यादा हल्की है। ये मीडियम बॉडी के नए मॉडल के जो पंखे आ रहे हैं उसमें के ये 12 स्लॉट का है। ये 12 ऊपर रनिंग का, 12 स्टार्टिंग का। और एक ये देखिए जिसमें 36 नंबर वायर प्रयोग किया है, ये भी 12 का स्टेटर है। और इसमें 14 रनिंग के, 14 स्टार्टिंग के हैं। इसमें जो चक्कर हमने डाले हैं वो चक्कर 385 चक्कर स्टार्टिंग में है और रनिंग में 390 चक्कर हैं। और ये आगे है, ये है 15 का स्टेटर। और ये ओल्ड मॉडल पंखे का है, लगभग पुराने मॉडल का है, लगभग 15-20 साल पहले आया था। कस्टमर बोल रहा था कि ये काफ़ी पुराना पंखा है और ये काफ़ी अच्छा चल रहा था। तो ये 15 का जो स्टेटर है थोड़ा बाहरी बॉडी का है, यानी ओल्ड मॉडल के बॉडी का है, जिसमें हमने 36 नंबर तार नीचे प्रयोग किया है, जिसमें हमने टर्न डाले हैं 375 चक्कर नीचे हैं और ऊपर 35 नंबर वायर है, जिसमें हमने 375 चक्कर ऊपर भी डाले हैं। तो अब हम आगे चलते हैं। ये भारी बॉडी में पंखा बना हुआ है, ये देखिए। ये भी 15 का है और इसमें भी हमने 35 और 36 नंबर तार का प्रयोग किया है। यह 15 का स्टेटर है, ठीक है। कोई भी स्टेटर हो 15 16 तक 35 और 36 का प्रयोग करेंगे, ठीक है। और यह 28 कॉइल का है, यानी 14 रनिंग और 14 स्टार्टिंग का है। तो हम आगे चलते हैं, देखते हैं। ये है 13 का स्टेटर, जिसमें भी हमने 35 और 36 नंबर का तार यूज़ किया है। और इसमें रनिंग स्टार्टिंग दोनों 36 नंबर तार से है। 28 14 रनिंग, 14 स्टार्टिंग का है, जिसमें हमने 36 नंबर तार का प्रयोग किया है। जिसमें चक्कर हमने 380 चक्कर और 390 चक्कर डाले हैं। लगभग आप सेम 10-5 चक्करों का फिर आगे पीछे हो सकता है, लेकिन लगभग 380, 390, 400, 410 चक्कर डालते हैं। जैसे वाट हो, जैसे कोई अगर कहता है कि ये 12 का स्टेटर आता है, जैसे 12 का स्टेटर ये है, ये 12 का स्टेटर है। अगर कोई आता है कि इसमें हमको 12 में जो नए पंखे चल रहे हैं 50 वाट में जो पंखे आ रहे हैं वो 37 नंबर तार से आते हैं। 37 नंबर तार आपको कब प्रयोग करना है? जब आपके पास कंडेंसर कम का हो, लगभग कम से कम ज़्यादा से ज़्यादा 2 MFD का होना चाहिए, ठीक है। अगर आपके पास 2.5 का कंडेंसर है तो आप स्टार्टिंग में 36 नंबर तार और रनिंग में 37 नंबर तार का प्रयोग करेंगे, ताकि बेंडिंग चले ना। कुछ लोग कहते हैं कि हम पंखे बनाते हैं और वो बहुत ही ज़्यादा हीट होने लगता है। तो दोस्तों ये है कि देखिए, स्टेटर कोई भी हो, आप लोगों को सिर्फ एक ही काम करना है, जिसकी वजह से आपका स्टेटर ना ही तो इतनी जल्दी जलेगा और ना ही इतनी जल्दी ख़राब होगा, हीट होगा। जिसके लिए आप लोगों को सिर्फ एक ही काम करना है, जिसमें आपको सिर्फ कंडेंसर लगाना है 2.5 का। अगर कुछ लोग कहते हैं कि हमें ज़्यादा पावर का लगा दें, मोटा स्टेटर है या कुछ भी है, तो हमें 3 का कंडेंसर लगाना। नहीं दोस्तों, नई बेंडिंग में हमें सिर्फ 2.5 का ही कंडेंसर लगाना चाहिए। और 50 वाट का अगर पंखा है तो कम से ज़्यादा 2 का कंडेंसर लगाना चाहिए। अगर नहीं मिल रहा है तो आप 2.5 का ही प्रयोग करें। अगर आप 3.25 का कंडेंसर तक लगा देंगे तो वो पंखा बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाएगा, यानी जल जाएगा। तो जलेगा सिर्फ और सिर्फ स्टार्टिंग की ही जलती है, क्योंकि इस पर ही ज़्यादा लोड पड़ने लगता है अगर आप कंडेंसर ज़्यादा का लगा देंगे। तो चलिए दोस्तों, हम और आपको बताया, ये जो छोटे पंखे आते हैं सीलिंग फैन के, ये छोटा है, ये लगभग 14 के आसपास है, ठीक है। तो ये दोस्तों, इसमें जो ज़्यादातर आते हैं एल्युमिनियम। तो एल्युमिनियम का जो हम लोग तार प्रयोग करते हैं वो 34 नंबर तार से, लगभग 35 से 34 नंबर तार से इसमें 520 चक्कर नीचे डालते हैं और ऊपर की तरफ हम लोग कम से कम 550 चक्कर डालते हैं। और इसमें भी कंडेंसर हमको 2.5 का ही लगाना चाहिए। अगर आप ज़्यादा का लगाएंगे तो फिर इसमें वही दिक्कत आएगी। एल्युमिनियम वैसे इतनी जल्दी जलता नहीं है, लेकिन आप अगर ज़्यादा का कंडेंसर लगा देंगे तो ये पंखा हीट होकर इसकी लीडें शॉर्ट हो जाएंगी और ये पंखा ख़राब हो जाएगा। तो कुछ भी हो जाए, हम लोगों को सीलिंग फैन कोई भी भरे, सिर्फ और सिर्फ कंडेंसर 2.5 का ही प्रयोग करें। अगर आप 2.5 का कंडेंसर प्रयोग करेंगे तो इतनी जल्दी कोई भी पंखा हो या कोई भी स्टेटर हो आपका जलेगा नहीं, ठीक है दोस्तों। और हम आपको ये भी बताना चाहते हैं, अगर आप इसको कॉपर से बनाना चाहेंगे तो ये भी आपकी बॉडी के ऊपर डिपेंड करता है कि आप कौन सी बॉडी में कितने नंबर का तार प्रयोग करते हैं। अगर ये हल्की बॉडी में है तो आप इसे
36 नंबर तार से बना देंगे। कॉपर में से अगर बनाएंगे तो कॉपर में हम इसमें लगभग कॉपर से बनाएंगे तो हम इसमें 36 नंबर नीचे तार से डालेंगे, लगभग 550 चक्कर नीचे डालेंगे। अगर 35 से और ऊपर डालेंगे तो लगभग 580 से लेके 600 चक्कर तक डालेंगे। ठीक है, 550 नीचे और 500 ऊपर डाल सकते हैं। फिर आपका पंखा और कंडेंसर, फिर हमको ध्यान रखना कंडेंसर 2.5 का ही लगाएंगे। आपके 2.5 के कंडेंसर से ही आपका काफ़ी अच्छी स्पीड देगा, जिससे आप संतुष्ट रहेंगे। देखिए, कंडेंसर हमें तभी ज़्यादा का लगाना चाहिए जब कस्टमर बार बार ये कह रहा हो कि सर वो जो पंखा आपने रिपेयर करके या बना के दिया है, भर के दिया है, उसमें काफ़ी ज़्यादा स्पीड कम है। तो देखिए, कहीं ऐसा भी हो जाता है जहाँ पे वोल्टेज की कमी होने की वजह से पंखा स्लो चलता है। अगर वोल्टेज फिर भी तेज़ है, सही है, 230 वोल्ट 240 वोल्ट तक के आ रहा है, 220 तक के, और फिर भी स्लो पंखा चला है, तो आप 3.25 का कंडेंसर लगाएं, अन्यथा कंडेंसर 2.5 का ही प्रयोग करें। हमेशा कंडेंसर 2.5 का ही प्रयोग करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, हो सकता है आपको जानकारी मिली हो, फिर भी अगर कुछ छूटा हो तो आप हमें कमेंट में बताइएगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।